खर्राटों से आप परेशान हैं या आपके घर वाले? वैसे तो जिसको खर्राटे आते हैं उसको पता ही नहीं चलता, दूसरों को ज्यादा दिक्कत होती है क्योंकि वो सो नहीं पाते। तो खर्राटे भगाने की जबरदस्त यूनिक टिप्स बता रहा हूं, आजमाई हुई बता रहा हूं, करिए और लाभ लीजिए। सिर्फ 2 काम करने, क्रमबद्ध तरीका। 8 पेयर रिसलर, 1 2 3 4 5 6 7 8 और 8 यहां कान से शोल्डर तक, 1 2 3 4 5 6 7 8। ये करने के बाद 8 बार यहां, 1 2 3 4 5 6 7 8, 1 2 3 4 5 6 7 8। ये दोनों सीक्वेंस 8 8, इसके बाद 8, 1 मिनट के बाद फिर से ये 6 बार करना है। इससे थाइमस और ब्रेन का एक पार्ट स्टिमुलेट होगा, खर्राटे खत्म हो जाएंगे। फैमिली फ्रेंड्स को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।